बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक के करम और शुक्र वाले दिन के साथ आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। आज के व्लॉग जो सा बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के व्लॉग के अंदर एक जगह नहीं मैं जा रहा, मैं कई जगह पे जाऊंगा। क्योंकि हमारा जो सा पहला बाइक था वो भी CD70 था, तो अब दोबारा भी हम CD70 ही लेने लगे हैं, लेकिन वो ज़रा मॉडल हम चेंज करने लगे हैं कि चलो नया मॉडल हो जाए, तो वो हमने सेल कर दिया है। अब हम नया इंशाल्लाह बाइक लेने लगे हैं। तो एक वैसे तो 0 मीटर इंशाल्लाह हमने लेना है, लेकिन यहाँ पे एक 19 मॉडल ही अच्छी हालत में बाइक हमें यहाँ पे किसी ने बताया कि है करीब ही खड़ा। 19 मॉडल सिर्फ वो मेरे ख्याल से मैक्सिमम 1 महीना या 1.5 महीना चला है। उस बंदे को ज़रूरत है, इसलिए वो बाइक सेल कर रहा है। तो मैं और पापा वो वहाँ पे जा रहे हैं, ये करीब ही है बाइक देखने। तो अगर वो पसंद आ गया तो वेल एंड गुड है, नहीं तो फिर कहीं और जाएंगे देखने। तो अब वहाँ पे जाने लगे हैं बाइक देखने के लिए। उसके बाद हम अपने डेरे जाएंगे, वहाँ पे छोटा सा काम है वो काम करेंगे। और अगर तो ये यहाँ पे कोई होगी डीलिंग पक्की तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर या तो भाई लेके आएगा बाइक, नहीं तो हम यहाँ से किसी शोरूम से इंशाल्लाह ले लेंगे। तो इंशाल्लाह हर जगह आप साथ साथ ही रहेंगे मेरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैंने जैसे कि आपको पहले भी बताया था कि बाइक हमने बेच दी है, अब नया बाइक लेना है। तो 0 मीटर लेने का इरादा था पहले, लेकिन उसके बाद एक है चौक मुंडा, चौक सरवर शहीद भी कहते हैं उसको, वहाँ पे बाइक है, देखा एक अंकल ने 19 मॉडल है, बहुत अच्छा बाइक है और अच्छी कीमत में मिल रहा है। तो अब हम उसको देखने जा रहे हैं। अगर वो बाइक अच्छा हुआ तो फिर हमने वो ही ले लेना है, नहीं तो अदरवाइज़ नया तो लेना ही लेना है। अभी मैं यूनिवर्सिटी से आया हूँ, ये देख सकते हैं आप, तैयारी अभी उस तरह की है, लेकिन अभी यूनिवर्सिटी से आया हूँ और अब आगे जा रहे हैं जनाब साहब बाइक देखने चौक सरवर शहीद। तो इंशाल्लाह वहाँ रास्ते में भी आपको व्लॉगिंग करूँगा मैं, और वहाँ जाके भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। तो अब चलते हैं। गाड़ी में जी मैं आ चुका हूँ। बाहर आवाज़ आपको इतनी क्लियर नहीं आई होगी, क्योंकि तोते जौन से हैं वो उनका शोर बहुत ज़्यादा होता है वहाँ पे बाहर। तो फिर भी मैं ऊंची बोलने की कोशिश करता हूँ, अगर ना आवाज़ आए तो वो तोतों की वजह से नहीं आती होगी सही तरह। लेकिन बहरहाल अब इंशाल्लाह निकलने लगे हैं, तो अब बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर ना लगे अच्छी वीडियो तो फिर भी लाइक करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो अब चलते हैं जी। और दोपहर का टाइम है, धूप फुल है इस टाइम, लेकिन मौसम बदल चुका है, इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है, तपिश नहीं है धूप के अंदर। खैर अब निकलते हैं घर से और इंशाल्लाह जी उधर के लिए अब चलते हैं। अंदर फिर भी गर्मी थी, बाहर हवा चल रही है। लेकिन एक और बात जो आपसे शेयर करनी थी वो मैंने ये थी कि ये मेरी यूनिवर्सिटी के दोस्तों के लिए है ज़्यादातर मैसेज, कि मैं जिस दिन मुझे जितना भी टाइम मिलता है उसके अंदर मैं उतना सा व्लॉग बना लेता हूँ, फिर छोटे छोटे क्लिप्स बनाता रहता हूँ और फिर इकट्ठे करके मैं अपलोड कर देता हूँ एक व्लॉग बना के। या अगर छुट्टी हो उस दिन मुझे, तो फिर मैं पूरा व्लॉग ही एक दिन बना के तो अपलोड कर देता हूँ। तो एक दो दफ़ा ऐसे हुआ कि व्लॉग तो मैंने मुख्तलिफ़ दिनों में बनाया था, मतलब थोड़ा थोड़ा करके बनाया था, लेकिन वो उस दिन मैंने व्लॉग भी बनाया और उस दिन मैंने छुट्टी भी कर ली। तो कुदरती छुट्टी होगी, अपलोड उस दिन किया तो उस दिन छुट्टी भी मैंने कर ली। तो उनको ये लगा कि जी हाँ, ये रिक्शे वाले ने गुजरना था इसलिए ज़रा, तो उनको ये लगा कि ये इसने जिस दिन मैं व्लॉग अपलोड करता हूँ उस दिन मैं छुट्टी करता हूँ, लेकिन इस तरह की बात नहीं है। मैं व्लॉग पहले बनाता रहता हूँ, फिर जिस दिन टाइम मिलता है मैं उस दिन अपलोड कर देता हूँ। तो ये सिलसिला है जी। तो भाई इस टाइम हम चौक मुंडा जा रहे हैं और रास्ते में हम धूप है फुल, यहाँ पे हम रुके हुए हैं ये पीछे। और एक चीज़ आपको मैं दिखाता हूँ
कि हमारे चौक आज़म से चौक मुंडा का रास्ता कितना है, वो आपको मैं दिखाता हूँ। ये ट्रांसपोर्ट तो काफ़ी ज़्यादा है। 27 किलोमीटर और तकरीबन हम 22-23 किलोमीटर का सफ़र कर भी आए हैं। तो तकरीबन टोटली जो सा है वो 45-50 किलोमीटर बनता है। अब यही आपको दिखाना था, यहाँ पे कुछ तो पापा ने फ़ोन वगैरह करना था इम्पोर्टेंट, तो इसलिए गाड़ी रोकी थी। आप आगे का सफ़र कंटिन्यू करते हैं जी। गाड़ी अंदर कर ली अल्हम्दुलिल्लाह। ये फुग्गा हम खड़े हैं। अब ये सामान वगैरह अंदर पकड़ाते हैं और मिल के फिर आपको बाइक दिखा साथ से मिलते हैं। ये कैमरे को क्या हो रहा है? तो जी अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली मैं फुप्पो के अब यहाँ लॉन के अंदर बैठा हूँ। अंदर खाना शाना बन रहा है, तो मैंने कहा उतनी देर चलो आपको थोड़ा सा अपडेट कर दें। ये चौक मुंडा में है, चौक सरवर शहीद इसका नाम है बेसिकली पूरा, लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर लोग चौक मुंडा या इसी नाम से पहचानते हैं। और यहाँ पे हम बेसिकली बाइक लेने आए हैं। बाइक थोड़ी देर बाद आएगा, जिससे लेना है वो अभी स्कूल में टीचर है, तो वो थोड़ी देर बाद लेके आएगा बाइक। तो उतने देर का हमने ज़रा खाना शाना खा लें। तो जो से फुप्पो के बच्चे हैं वो अंदर पढ़ रहे हैं फ़िलहाल, तो मैंने कहा मैं फ्री हूँ तो उतनी देर आपको मैं अपडेट कर दूँ कि यहाँ पे जी वो बाइक 19 मॉडल हमें माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन 70 मिल रहा है। तो आता है तो वो भी आपको इंशाल्लाह मैं दिखाता हूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और मौसम माशाल्लाह बहुत अच्छा है, हवा चल रही है, आप पीछे देख सकते हैं। और फुप्पो ने ये घर के अंदर ही अपना किन्नों मौसमी वगैरह के लगाए, क्योंकि माशाल्लाह काफ़ी बड़ा घर है। तो इन्होंने अगली साइड पे भी लॉन बनाया और घर के बैक साइड पे भी लॉन बनाया। 2 जगह पे इन्होंने लॉन बनाया और दरमियान में गराज है और घर बनाया। माशाल्लाह काफ़ी जगह है, वसी रकबा है। और वेलकम बैक जी। अल्हम्दुलिल्लाह खाना खा लिया है और बाइक आ चुका है। अब आपको भी बाइक दिखाते हैं और मैं भी देखता हूँ। और आपको एक और चीज़ बाइक से पहले दिखाते हैं। ये फुप्पो के बच्चे देखे जी, कैमरे से ऐसे डर रहे हैं जैसे पता नहीं कैमरे ने खा जाना। तो जी ये बाइक है अल्हम्दुलिल्लाह। कैमरे को पता नहीं क्या आज मसला बना है। ये वाली आ जाए कैमरे। ये जी फुप्पो का छोटा बेटा है, सलाम कर दे। ठीक है, ये देखे जी माशाल्लाह बहुत अच्छी और अच्छी कीमत में बाइक मिल गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब इसको चला के देखते हैं कि ये किस तरह की चलती है और क्या सीन है इसके। पहले इसको आपको चेक कर। तो जी बाइक आपने देख लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है बाइक। तो इसी उम्मीद के साथ कि जी आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसी की उम्मीद के आप सब खैरियत से होंगे, इसी उम्मीद के साथ आज की वीडियो ख़त्म करते हैं। अपनी दुआ में याद रखिएगा और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। स्टैंड उठाना याद नहीं करा। ये मैंने ख़रीदी नहीं है, मैं अपने कज़न की चला रहा हूँ, ट्राई ले रहा हूँ, फर्स्ट ट्राई। ऐसे मैं बहुत अच्छा साइकिल का ड्राइवर हूँ, हर चीज़ से, लेकिन काफ़ी अच्छे बाद चला रहा हूँ, इसलिए कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा बहाल नहीं हूँ। वैसे भी हवा टायरों में कम है, तो इसको हम खड़ा कर देते हैं, क्योंकि हमारा वज़न उठाने के लिए टायरों में हवा ज़्यादा होनी चाहिए।